ସ୍ୱଚ୍ଛ ସାଗର ସୁରକ୍ଷିତ ସାଗର ଏ ନାରା ଦେଇ ଆଜି ଯେହେତୁ ରହିଛି ଯେଉଁ ଭାରତର ପାଖାପାଖି 72 ସମୁଦ୍ରରେ ଆଜି ବେଳାଭୂମି ସଫେଇ ଅଭିଯାନ ଆରମ୍ଭ କରାଯାଇଛି। ଦେଖିବା ଯଦି ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଅଛୁ ଗଞ୍ଜାମର ବଟେଶ୍ୱର ବେଳାଭୂମି, ଏଠି ମଧ୍ୟ ମେଗା ବିଚ୍ କ୍ଲିନିଂ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଯାଇଛି। ଦେଖିପାରୁଥିବେ ସିଧାସଳଖ ଯେ କଲେଜ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ କଥା କୁହନ୍ତୁ, ସ୍ଥାନୀୟ ବିଧାୟକ କଥା କୁହନ୍ତୁ, ତହସିଲଦାର କଥା କୁହନ୍ତୁ, କିମ୍ବା ଚେନ୍ନାଇର ଏକ ସଂସ୍ଥା କଥା କୁହନ୍ତୁ, ସମସ୍ତେ ମିଳିତ ଭାବରେ ଟାଟାସିଲି କଥା କୁହନ୍ତୁ, ମିଳିତ ଭାବରେ ଆଜି ଗୋଟେ ବିଚ୍ କ୍ଲିନିଂ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଆରମ୍ଭ କରାଯାଇଛି। କାହିଁକିନା ଦେଖୁଛନ୍ତି ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ଦିନକୁ ଦିନ ସମୁଦ୍ର ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ଅସୁରକ୍ଷିତ ହୋଇ ପଡ଼ୁଛି, କାହିଁକିନା ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ଅଳିଆ ଆବର୍ଜନାର କୁଢ଼ ମଧ୍ୟ ଦେଖିବାକୁ ମିଳୁଛି, ଇଏ ଗୋଟେ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ମାଧ୍ୟମରେ ଲୋକଙ୍କୁ ସଚେତନତା କରାଯାଇପାରିବ ଯେ ସମୁଦ୍ରକୁ କେମିତି ସୁରକ୍ଷିତ କରିବା। କାହିଁକିନା ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି ଯେ ଋଷିକୁଲିଆ ମୁହଁ ଇଏ ବଟେଶ୍ୱର ସମୁଦ୍ର ବେଳାଭୂମି ଗୋଟେ ଅଲିଭ୍ ଉଡ଼ ପାଇଁ ଫେମସ୍ ଅଛି। ଆମ ସହିତ ବିଧାୟକ ଅଛନ୍ତି, ଆଲୋଚନା କରିବା। ଆଜ୍ଞା ଦେଖନ୍ତୁ, ଇଏ ଗୋଟେ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଆଜି ଭାରତ ବର୍ଷରେ ହେଉଛି, ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ 70+ ଜାଗାରେ ହେଉଛି। ଇଏ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଇଏ ଲୋକଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଗୋଟେ ସଚେତନତା କରିପାରିବ ଯେ ସମୁଦ୍ରକୁ ଆମେ ସୁରକ୍ଷିତ ରଖିବା, ସାଗରକୁ ସୁରକ୍ଷିତ ରଖିବା। ଆଜାଦି କେ ଅମୃତ ମହୋତ୍ସବ ଅବସରରେ ସାରା ଭାରତବର୍ଷର 75 ବେଳାଭୂମିକୁ ସବୁଜ ସୁନ୍ଦର ଏବଂ ତାର ପରିବେଶ ସୁନ୍ଦର ରଖିବା ପାଇଁ ଯେଉଁ ମହତ୍ତ୍ୱ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଯେଉଁ ଆରମ୍ଭ କରାଯାଇଛି, ସେଥିରେ ଆମ ଛତ୍ରପୁର ନିର୍ବାଚନ ମଣ୍ଡଳୀର ଗଞ୍ଜାମ ବ୍ଲକର ପ୍ରସିଦ୍ଧ ଶୈବପୀଠ ନିକଟସ୍ଥ ବଟେଶ୍ୱର ବେଳାଭୂମିକୁ ଯେଉଁ ସ୍ଥାନିତ କରାଯାଇଛି, ମୁଁ ସମସ୍ତ କର୍ତ୍ତୃପକ୍ଷଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଏବଂ କୃତଜ୍ଞତା ଜ୍ଞାପନ କରୁଛି। ଆଜି ଇଣ୍ଡିଆନ୍ କୋଷ୍ଟଗାର୍ଡ, NCC, ଟାଟା ଷ୍ଟିଲ, ସ୍ଥାନୀୟ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ, ସ୍ଥାନୀୟ ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ, ସ୍ଥାନୀୟ ଗ୍ରାମବାସୀ ସମସ୍ତଙ୍କର ମିଳିତ ସହଯୋଗରେ ଆଜି ଯେଉଁ ବଟେଶ୍ୱର ବେଳାଭୂମିକୁ ସଫେଇ କରାଯାଇଛି ଏବଂ ଲୋକମାନଙ୍କ ଭିତରେ ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ୍ ଫ୍ରିର ଯେଉଁ ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ୍ ପଦାର୍ଥ ବର୍ଜନ କରିବାର ଯେଉଁ ବାର୍ତ୍ତା ଦିଆଯାଇଛି, ଆମର ସମୁଦ୍ର ବେଳାଭୂମିକୁ ସ୍ୱଚ୍ଛ ରଖିବା ପାଇଁ ଯେଉଁ ବାର୍ତ୍ତା ଦିଆଯାଇଛି, ଆଉ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ପ୍ରତ୍ୟେକଙ୍କ ଲୋକଙ୍କ ନିକଟରେ ଏଇଟା ପହଞ୍ଚିବ। ଆଜି ଯେଉଁ ଆୟୋଜନରେ ଯେଉଁମାନେ ବି ଆଜି ଏଥିରେ ସାମିଲ ଅଛନ୍ତି, ମୁଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୁଁ ଧନ୍ୟବାଦ ଏବଂ କୃତଜ୍ଞତା ଜଣାଉଛି। ଏହି ବାର୍ତ୍ତା ଯଦି ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚେ ତାହେଲେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆମେ ଏକ ସୁନ୍ଦର ବେଳାଭୂମି ପାଇପାରିବା। ବେଳାଭୂମି ହେଉଛି ମନୋରଞ୍ଜନର ମାଧ୍ୟମ, ଲୋକେ ନିଜର ଭାରାକ୍ରାନ୍ତ ମନକୁ ଟିକିଏ ହାଲକା କରିବା ପାଇଁ ସାଧାରଣତଃ ବେଳାଭୂମିକୁ ହିଁ ବାଛିଥାନ୍ତି ଏବଂ ବେଳାଭୂମି ଗୁଡ଼ିକ ସାଧାରଣତଃ ଶ୍ରେଷ୍ଠ ପର୍ଯ୍ୟଟନସ୍ଥଳୀର ମାନ୍ୟତା ପାଇଥାଏ। ତେଣୁ ଏହି ବେଳାଭୂମିର ପରିବେଶକୁ ଯଦି ଆମେ ସୁନ୍ଦର ରଖିବା ତାହେଲେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆମକୁ ଆଗାମୀ ପିଢ଼ି ପାଇଁ ଏହା ଏକ ଶ୍ରେଷ୍ଠ ଅବଦାନ ହେବ। ଆଜ୍ଞା ଦେଖିଏ, ଇଏ ଯେଉଁ ସଫେଇ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଚାଲ ରହା ହେ, ଇଏ ଦେଖି ଜ୍ୟାଦାତର ଲେଖେ ଲୋକ ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ ୟୁଜ୍ କରିଥାଏ, ଜ୍ୟାଦାତର ଇଏ ଏକ ଫେଙ୍କିଲେ ଯେଉଁ ଗଛ ଫେଙ୍କିଲେ ତ କେସ ଦେଖିଥାଏ, ଇଏ ଯେଉଁ ଯେଉଁ ବ୍ଲିଚ୍ କ୍ଲିନିକ୍ ଇଏ ଲୋକ ମଧ୍ୟ ସଚେତନତା ସୃଷ୍ଟି କରେ କାରଣ କିଏ ବୋଲେ ଇଏ ଯେଉଁ ଆପକା ବ୍ଲିଚ୍ କ୍ଲିନିକ୍ କା ଓ ହେ ପିଛଲେ 15 ସେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହୁଏ। ବିଫୋର ଦ୍ୟାଟ ଇଟ୍ ୱାଜ ୟେ ଏସା ଥା କେ ଲୋକ କୋଇ ଭି ଚିଜୋ କା ସସ୍ତା ଅଲ୍ଟରନେଟିଭ କି ତରଫ ସସ୍ତେ ଅଲ୍ଟରନେଟିଭ କି ତରଫ ସେ ହମ ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ କୁ ଦେଖତେ ଥେ। ନାଓ ଜବ ହମକୁ ୟେ ପତା ଚଲା କେ ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ ଡିସ୍ପୋଜ ହୋନେ ମେ ଇତନା ଟାଇମ ଲଗତା ହେ, ତୋ ଅଭି ଜୋ ସିଷ୍ଟମ ମେ ଜା ଚୁକା ହେ, ପିପଲ ହାଭ ଅଲରେଡି ହାବିଚୁଏଟେଡ ୱିଥ ଦ ୟୁଜ ଅଫ ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ, ତୋ ଉନକୋ ଧୀରେ ଧୀରେ ସମଝାନା। ଇସିଲିଏ କ୍ଲିନଲିନେସ ଡ୍ରାଇଭ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହୁଆ ହେ, ଅଗର ଓ ଲୋକ ବୀଚ ମେ ଆଏଙ୍ଗେ ଦେଖେଙ୍ଗେ କି କ୍ୟା ହାଲ ହୋରା ହେ, ଦେନ ଓନଲି ଦେ ୱିଲ ଅଣ୍ଡରଷ୍ଟାଣ୍ଡ କି ଇସକୋ କ୍ଲିନ କୈସେ କରନା ହେ। तो ये पहले तो कोस्ट गार्ड करता था पिछले 15 से, बट अभी इस साल जो मिनिस्ट्री ऑफ MOEF ने जो इनिशिएटिव लिया, स्टेट गवर्नमेंट लोकल एडमिनिस्ट्रेशन ने जो हेल्प किया, स्पेशली टाटा ने जो हेल्प किया, ये सारे चीज़ें क्या है आगे लोगों में जागरूकता फैलाएगा। वी शुड थैंक दैट ऑल द चिल्ड्रन हुज केम फ्रॉम द स्कूल, NCC, NSC, सारे जो लोग यहाँ पे वॉलंटियर्स आए हैं, दे आर द फ्यूचर ऑफ इंडिया। यही लोग हैं जो आगे इस चीज़ को आगे बढ़ाएंगे और लोगों को ये मैसेज फैलाएंगे कि प्लास्टिक का यूसेज मत किया जाए, समुंदर में प्लास्टिक कोई भी गार्बेज कचरा नहीं फेंका जाए, क्योंकि समुंदर कुछ लेता नहीं है, जो भी हम समुंदर को देते हैं वो वापस करता है, वापस कोस्ट को ही करता है, मतलब हमको करता है। तो इट इज़ बेटर कि हम कुछ फेंकें ही ना और बाकी आपने आसपास के जो जगह है उसको क्लीन रखें। आई शुड से स्पेशली थैंकफुल टू द सेंट्रल गवर्नमेंट एंड स्टेट गवर्नमेंट दैट उन्होंने इस ड्राइव को इस स्केल में, इस लार्जर स्केल में प्रोड्यूस किया, एंड लोकल एडमिनिस्ट्रेशन एंड दैट फिलैंथ्रोपिक ऑर्गेनाइजेशन लाइक टाटा, जिन्होंने इस चीज़ को इतना हेल्प किया आगे आके बाटेश्वर बीच। टाटा जेहेतु आज शामिल अच्छे प्रोग्राम में, आप देखिए ये जो बटेश्वर बेलाभूमि ये फेमस बेलाभूमि है, तो देखिए जो अलीव लोग यहाँ पर आते हैं वो प्लास्टिक के वजह से समस्या में दिक्कत में पड़ सकते हैं। तो ये जो साहब जो बोल रहे थे हमको समुद्र को जो देते हैं वो वापस ले आता है, तो ये क्या बोलेंगे इस अवसर पर आप? आज हाँ, थैंक यू। आज जो है वर्ल्ड बीच क्लीनअप डे है, तो इसमें मेनली जो हमारा जो तात्पर्य था टाटा स्टील का कि यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अवेयरनेस फैलाया जाए कि समुद्र, जैसे कि सर ने कहा कि समुद्र लेता नहीं है हमको देता है, और यहाँ पे बटेश्वर बीच अपने आप में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है गंजाम के लिए। यहाँ पे आप देखते होंगे कि यहाँ पे जितने भी मैरीन स्पीसीज हैं, स्पेशली ऑलिव रेडली सी टर्टल्स, वो यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे नेस्टिंग करते हैं, फिर हैचिंग होता है, फिर वो वापस चले जाते हैं।
तो उनका जो ये एरिया है बीच, इसको हम लोग, उनका वो घर है, इसको हम लोग कैसे साफ करके रखें ताकि आने वाले दिनों में, आने वाले वर्षों में बहुत संख्या में यहाँ पे ऑलिव रिडली सी टर्टल्स आए और इस बीच में वो अपने अंडे दें, फिर यहाँ से अपने बच्चों के साथ वो अपने वापस समुद्र में जाएं। तो ये अवेयरनेस था कि जितने भी प्लास्टिक है, गार्बेजेस है, कि देख रहे होंगे आप हमारे पूरे बच्चे यहाँ पे सफाई कर रहे हैं, बहुत सारे यहाँ पे बोतल मिल रहे हैं, प्लास्टिक मिल रहे हैं, कैसे हम जागरूकता के आधार पे ये सब यहाँ पे ना फेंके। देखते आज बर्तमान समय में देखते ये जो प्लास्टिक गोटे समस्या पलटी, देखते जिते भी ऑलिव ड्रिल अंडा देखा आसती जिते बेले छुआ जन्म हुए सी गोटे जीवाप गोटे परेशानी हुए कहीं आप जानते जाल कथ कहु प्लास्टिक कथ कहु अधारू अधिक कहीं सेमती लगे मृत्युवरण कहते कौन गोटे बार्ता देवे। देखो धन्यवाद विस्मय, मुझे चाहूँगी प्लास्टिक बर्तमान गोटे विराट बड़ प्रोब्लेम होम समाज परेशपाई से समस्त को गोटे नवेदन करी प्लास्टिक कम यूज करूँ एवं एणे तेणे प्लास्टिक को फोपाड़ ना फोपाड़ दिंतुनि निर्दिष्ट जगार ही पकातु जोद्वारा कि आम परेश निर्मल रम स्वास्थ्य भल रम परेश भल रु तेणु मुझ समस्त अनुरोध करी जिते कम परिमाण में प्लास्टिक यूज करेंगे एवं परेश को सफा रखे से आमपाई भविष्य भल एवं परेश प्रतिक्रिया शुणुते जो भाव थे वर्तमान समय में जो विभिन्न पर्यायर लोक सामिल अच्छा टाटा सिली कथ कहु कि ये जो टोपा बोर्ड कथ कहु विभिन्न समय ये दृश्य देखते ओभराल दृश्य जो कमी छात्र छात्री मैंने मतलब जोग देते आभराल भाव केमी बीच क्लीनिंग प्रोग्राम चलती कहीं आज जेहतु पाखापाखी देशर 66 जगार आजादी का अमृत महोत्सव उत्सव पर ये जो बीच क्लीनिंग प्रोग्राम चलती वर्तमान समय गंजाम में ये बीच क्लीनिंग प्रोग्राम चलती जो बटेश्वर रही फेमस बेलाभूमि सेठे बीच क्लीनिंग प्रोग्राम चलती जो प्रतिक्रिया कहते हैं प्लास्टिक मुक्त भारत करवा आवश्यकता हो पड़ी कहीं ये जो हो वर्तमान समय रे ये जो बीच क्लीनिंग कहीं जिते भी ऑलिव ऑयल कईस आसती ये प्लास्टिक रो समस्या जो ये समुद्र भितर को वापस जा पारती कहीं अधारू अधिक समस्या ये प्लास्टिक होता है तेणु ये जो क्लीनिंग ये गोटे लोक सचेतना सृष्टि करता सहित ये ब्रिज क्लीनिंग कले समुद्र सुरक्षित रही आम सुरक्षित रहा से कहते आम लोक को अनुरोध करवा। ब्रह्मपुर विस्म प्रधान रिपोर्ट अर्गस न्यूज।